जो कैद करके रखे जाएं वो कैदी होते हैं, परिंदे नहीं। परिंदे आज़ाद ही अच्छे लगते हैं। परिंदों को आज़ाद किया करें, परिंदों को दाना पानी दिया करें, उन्हें कैद करके मत रखा करें। अल्लाह ताला ने उनको बांदी बनाकर नहीं भेजा, उन्हें आज़ाद करके भेजा है। और परिंदे जो हैं हमारे लिए दुआ भी करते हैं, इसलिए उन्हें कैद करके बद्दुआएं मत लिया करें, उन्हें आज़ाद रहने दिया करें। जिसे बोलते हैं ना, जियो और जीने दो। स्टे ब्लेस्ड।